Yes, so we were here. So here we have taken the passes and we are trying to understand how the interlacings are produced. Because in the last class, we have concluded that two types of interlacings are possible. So with the help of this diagram, it will be more clear. So all the ends, for example, we have taken 1000 ends here from B1 and 1000 from B2. So 1000 are lifted up because B1 is lifted up before first peak, and B2 is lowered down on the first peak. So just before the first peak, this is the position. This is the position of hill frames. Just before the peak, the position is decided for the hill frames. So just before first peak, this is the position. So the ends which are in the, passing through B1 are forming the top layer, and the ends which are forming passing through the B2 or back hill frame are forming the bottom layer. And with the help of this top layer and bottom layer, here the shade is created. This is known as shade, means dividing the warp threads into top layer and bottom layer. Half the number of half the number of threads are passing through, are in the top layer, and half are in the bottom layer. But this is not essential, always it will be half or it will be equal. Any number may be in the top layer, any number may be in the bottom layer. But in this example, we are taking, just to make it simple, we are taking only two hill frames and half the number of threads from B1 and half from B2. So suppose 2000 total, for example, we are assuming. So 1000 from B1 and 1000 from B2. So 1000 ends are in the B1 and 1000 in the B2 throughout the width of the loom, because the warp is spreading throughout the width of loom. A parallel sheet is there. यहाँ पर हमें केवल एक-एक thread दिख रहा, लेकिन इसके पीछे 1000 thread हैं, इसके पीछे भी 1000 thread हैं. तो 1000 thread की एक parallel sheet है और 1000 thread की दूसरी पैरेलल शीट है. फर्स्ट पैरेलल शीट टॉप लेयर में है, दूसरी वाली बॉटम लेयर में है, और उसकी वजह से यहाँ पर एक गैप बन रहा है, टनल बन रहा है, इसको हम बोलते हैं शेड. एंड हियर यू कैन सी शटल इज देयर. सो द शटल फ्रॉम वन बॉक्स इट इज इंसर्टेड फ्रॉम वन बॉक्स टू अनादर बॉक्स. सो शटल इज ट्रेवलिंग फ्रॉम वन बॉक्स टू अनादर बॉक्स. इट मीन्स इट इज ट्रेवलिंग फ्रॉम वन एंड ऑफ द वार्प थ्रेड, फर्स्ट एंड ऑफ द वार्प थ्रेड टू लास्ट एंड ऑफ द वार्प थ्रेड. पहले से लेके लास्ट के से वो पास हो रहा है. तो जो थ्रेड्स ऊपर हैं वो वेफ्ट के ऊपर होंगे, एंड दे विल रिजल्ट इन वार्प ओवर वेफ्ट टाइप ऑफ इंटरलेसिंग, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं वार्प अप. और जो यहाँ पर इस लाइन में है, बॉटम लाइन में है, वो क्योंकि शटल के नीचे है तो वेफ्ट इनके ऊपर होगा, तो हम इसको बोलेंगे वेफ्ट ओवर वार्प टाइप ऑफ इंटरलेसिंग. और यू कैन से वार्प अंडर वेफ्ट और वेफ्ट ओवर वार्प, बट जनरली वी यूज ओवर टर्म. So it is weft over warp, or you can say weft up type of interlacing. So these threads, these 1000 threads will form warp up, and these 1000 thread will form weft up on first peak. And when the first peak is inserted, the reed will move from its backward position to front position, forward position, and it will beat up the last inserted peak up to this, and that will be wound onto the cloth. And then again, this will be released, their warp will be released from here. And again, on the second peak, now the position will change. Depending on the view, position will change. And because this example we have taken for simplest view, plain view. So in the next, on the second peak, this will move down and this will move up. So the threads, jo threads pehle upar the, wo sare niche aa jayenge. Jo threads pehle niche the, wo sare upar aa jayenge. Second peak ke upar. Aur second peak mein kya hoga? Jo threads pehle niche the, wo upar aa gaye hain. तो जो थ्रेड्स पहले नीचे थे और वेफ्ट वार्प अप बना रहे थे, अब वो थ्रेड्स ऊपर आ गए हैं. तो जो थ्रेड्स पहले वार्प अप बना रहे थे, यहाँ ये सब वार्प अप बना रहे थे, ये क्योंकि नीचे आ गए तो ये वेफ्ट अप बनाएंगे, और जो थ्रेड्स पहले वेफ्ट अप बना रहे थे वो यहाँ पर वार्प अप बनाएंगे. यानी कि जस्ट अपोजिट इंटरलेसिंग सेकेंड पिक पर आएगा. फिर सपोज हमें इसी को रिपीट करना है, तो थर्ड पिक पे वापस B1 ऊपर, B2 नीचे, विल गेट द सेम इंटरलेसिंग which we have got for first, which we have obtained for first peak. Again, fourth peak, if we second jaisa chahiye, to again, just reverse position hoga. And in that way, first, third, fifth, seventh, ninth, 11th, yani ki sare jo bhi odd peaks hain, unka interlacing order same hoga. Aur jab even peaks insert honge, to interlacing order same hoga. Is tarah se fabric form hoga, jo ki yahan diagram mein niche aur samjhaya hua hai. Ye reverse beam ko yahan pe dikhaya hua hai. इसमें डायग्राम में क्योंकि लिमिटेशन है, इसलिए 15 एंड्स लिए हुए हैं, बट थाउजेंड्स ऑफ एंड्स में भी दे है.
तो ये 1 to 15 एंड्स यहाँ पे दिखाएं और ये पैरेलल शीट यहाँ पे शो करने का कोशिश किया। तो ये पैरेलल शीट आपको ये शो कर रही है कि वार्प थ्रेड्स आर रिलीज्ड फ्रॉम व्यूवर्स बीम इन अ पैरेलल शीट फॉर्म। अब यहाँ पर ये आप देखिए 1, 3, 5, 7 ओड को हमने B1 में पास कर रखा है और यहाँ देखिए 2, 4, 6, 8 E1 को हमने B2 से पास कर रखा है। अब क्या होगा, जैसा कि डायग्राम में दिखाया हुआ, जब फर्स्ट पिक हम इंसर्ट करेंगे, ये शटल दिखाया हुआ है, शटल इज मूविंग लाइक दिस वन बॉक्स टू अनदर बॉक्स। इसके पहले क्या होगा, शेड हम ओपन करेंगे। शेड ओपन करने के लिए क्या करें, क्या कर रहे हैं हम, हिल फ्रेम नंबर 1 को हम लिफ्ट कर रहे हैं और हिल नंबर B2 जो बैक हिल को हम लोअर कर रहे हैं। जो एंड्स इससे पास हो रहे हैं, बिकॉज दिस इज ओनली 2 डायमेंशन, 3D इज नॉट देयर, सो आपको यहाँ पर अप होते हुए नहीं दिखेगा। उस डायग्राम में आपको इसका साइड व्यू दिखाया हुआ, तो उसमें आपको लिफ्टेड ये अप होता हुआ दिख रहा है और ये डाउन होते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर ये सारे थ्रेड्स टॉप लेयर में हैं और ये सारे थ्रेड्स बॉटम लेयर में हैं और इन दोनों के बीच से ये वेफ्ट वेफ्ट पास हो रहा है। यहाँ पर वेफ्ट इंडिकेट किया गया है और जब रीड फॉरवर्ड मूव करेगी तो इसको बीट करते हुए यहाँ तक लेके आएगी। और ये जो पॉइंट है फेल ऑफ द क्लॉथ है, जहाँ पर फैब्रिक बनना स्टार्ट हो गया, ये ऑलरेडी इंसर्टेड पिक है। तो ये फर्स्ट पीक, सेकंड पीक, थर्ड पीक, फोर्थ पीक, फिफ्थ, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, 11, 12 पीक दिखा रखे हैं। इस तरह से कंटिन्यूसली पीक इंसर्ट होंगे और आप यहाँ पर देखिए इंटरलेसिंग ऑर्डर को समझने के लिए ये वेफ्ट अप दिखाया हुआ है। तो यहाँ पर वार्प डाउन है, यहाँ पे वार्प अप है, यहाँ पे वार्प डाउन है, यहाँ पे वार्प अप है। ये जो कंटिन्यूस लाइन है वार्प की, इसका मतलब यहाँ पे वार्प ऊपर है और वेफ्ट की लाइन कट रही है, इसका मतलब वेफ्ट नीचे है। फिर वार्प अप, वेफ्ट अप, वार्प अप, वेफ्ट अप, वार्प अप, वेफ्ट अप, वार्प अप, वेफ्ट अप, अल्टरनेटली अप एंड डाउन इज देयर। नेक्स्ट पिक पे आप देखेंगे तो जस्ट इसका रिवर्स है, जहाँ पे यहाँ पर वेफ्ट अप है तो यहाँ पे वार्प अप है, यहाँ पे वार्प अप था तो यहाँ पे वेफ्ट अप है, जस्ट रिवर्स ऑन द सेकेंड पिक। थर्ड पिक अगेन सेम है इस पिक से, फोर्थ, तो ऑड पिक्स यहाँ पर सेम दिखा रहे हैं, इवन पिक्स यहाँ पर सेम दिखा रहे हैं। इस तरह से व्यू बनता है। दिस इज वन एग्जांपल ऑफ व्यू व्हिच इज नोन एज प्लेन व्यू एंड दिस इज सिंपलेस्ट व्यू व्हिच इज पॉसिबल इन फैब्रिक स्ट्रक्चर। सिंपलेस्ट व्यू हैविंग ओनली 2 पिक्स एंड 2 एंड्स इन द रिपीट, बट हियर वी हैव इंडिकेटेड मोर नंबर ऑफ थ्रेड्स जस्ट टू एक्सप्लेन इट मोर क्लियरली। सो हियर whatever you are observing, this continuous line is indicating end, yahan cut raha hai, iska matlab warp niche chala gaya hai aur weft upar hai. So these are indicating types of interlacing. Jaisa aap yahan dekhen kaun sa type hai, jahan maine arrow kiya hua ye warp up hai, yahan kaun sa hai weft ki continuous line, to ye weft up hai, ye warp up hai, yahan weft up hai. In this way we are combining warp up and weft up type of interlacings in different manners and we are getting different weaves. I hope it is clear. Is diagram se kuch samajh mein aaya kaise fabric banta hai? Yes sir. How we are getting? Yes sir. Yes sir. How we are getting a particular? Yes sir. How we are getting a particular weave? I have tried to explain with the help of these 2 diagrams. Ab yahan par hum agar iska lifting aur lowering change karenge to yahan par इंटरलेसिंग चेंज होगा, आइदर वी विल गेट वार्प अप और वी विल गेट वेफ्ट अप। सो बाय कंबाइनिंग वार्प अप एंड वेफ्ट अप इन डिफरेंट मैनर्स वी कैन प्रोड्यूस डिफरेंट व्यूज। एंड हाउ वी कैन प्रोड्यूस वार्प अप एंड वेफ्ट अप, दैट इज इन आवर हैंड विद द हेल्प ऑफ हिल फ्रेम्स। जहाँ वार्प अप चाहिए तो उस एंड को हम उस हिल से पास करेंगे जो कि वहां पर लिफ्ट हो रही है, या जिन एंड्स पर हमें वार्प अप चाहिए उस हिल को हम वहां पर लिफ्ट कर देंगे। So lifting and lowering of hill frames, we can decide which hill has to be lifted and which hill has to be lowered on a particular peak, that can be decided by us. And that order is known as lifting plan or peg plan. If you heard a term in FM, peg plan or lifting plan. So the peg plan or lifting plan is an order which indicates lifting and lowering of hill frames on each successive insertion of picks. जैसे जैसे पिक इंसर्ट होगा, पहला पिक इंसर्ट हो रहा है तो कौन सी हिल को ऊपर होना है, कौन सी को नीचे होना है, फिर दूसरा पिक हो रहा है तो किसको ऊपर होना है, किसी को किसको नीचे करना है, फिर थर्ड पिक पर कौन सी हिल्स को ऊपर करना, फिर किसको नीचे करना है,
फोर्थ पे किस हिल को ऊपर करना है, किसको नीचे करना है, दैट ऑर्डर इज डिसाइडेड बाय लिफ्टिंग प्लान. लिफ्टिंग प्लान जस्ट लाइक वीव इज एन ऑर्डर ऑफ इंटरलेसमेंट ऑफ वार्प एंड वेव थ्रेड्स, लिफ्टिंग प्लान इज एन ऑर्डर ऑफ लिफ्टिंग एंड लोअरिंग ऑफ हिल फ्रेम्स ऑन ईच सक्सेसिव इंसर्शन ऑफ पिक्स. तो लिफ्टिंग प्लान के अकॉर्डिंग हम हिल फ्रेम्स को ऊपर और नीचे करते हैं, और हिल फ्रेम को ऊपर और नीचे करने से हमें वार्प अप या वेफ्ट अप टाइप ऑफ इंटरलेसिंग मिलता है. तो हमें कौन सा इंटरलेसिंग चाहिए, पर्टिकुलर एंड और पर्टिकुलर पिक पर हमें कौन सा इंटरलेसिंग चाहिए, अकॉर्डिंगली वी आर लिफ्टिंग एंड लोअरिंग द हिल फ्रेम्स. एंड दैट्स व्हाई आई हैव ऑलरेडी मेंशन इन द प्रीवियस क्लास अवर फ्रॉम फैब्रिक स्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू द मोस्ट इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म इज शेडिंग मैकेनिज्म, बिकॉज शेडिंग मैकेनिज्म और शेडिंग मोशन इज रिस्पॉन्सिबल to lift and lower the heel frames. And with the help of lifting and lowering of heel frames, by controlling the lifting and lowering of heel frames, we can decide the design or weave. So to get a particular weave, we have to set a particular lifting plan or peg plan. And according to that peg plan and lifting plan, your heels are lifted and lowered. So this lifting plan and peg plan, according to lifting plan and peg plan, we are ऑपरेटिंग द सेलेक्शन मैकेनिज्म. अगर आपने डोबी पर देखा है तो क्लाइमेक्स डोबी अगर आपने देखी होगी तो उसके ऊपर एक वुडन लेटिस लगी रहती है. उस वुडन लेटिस के अंदर बहुत सारे होल्स होते हैं, हर लेटिस के ऊपर दो रो होल्स की होती हैं. तो फर्स्ट उन रोज के अंदर हम कुछ पैक्स इंसर्ट करते हैं, जैसे आइसक्रीम जो कैंडी होती है उस तरह के पैक्स होते हैं छोटे से, उनको हम या तो इंसर्ट करते हैं या उसको खाली रखते हैं. तो जहाँ इंसर्ट किया वहाँ पे हिल अप होगी, जहाँ पे इंसर्ट नहीं किया वहाँ पे हिल डाउन होगी. And that whole part you will study in Dobie shedding mechanism. Then it will be more clear how we are operating the heel frames. But from our point of view, it should be clear that with the help of shedding mechanism, we can decide the lifting and lowering of heel frames. By deciding the lifting and lowering of heel frames, we can decide the lifting and lowering of ends. And by deciding the lifting and lowering of ends, we can decide type of interlacing. Either it is warp up or it is weft up. And by obtaining different combinations of this warp up and weft up, we can produce the desired view or required design in the fabric. So to get a desired view in the fabric, this shedding mechanism has to be set it, and the selection mechanism has to work in that particular order. And that order is known as lifting plan or peg plan. So I think that is enough for today, because already we have the last minute. So you can ask a small question if there is any question. Otherwise, we will take questions in next class. Thank you so much. If you have any questions, still you can ask. No? क्वेश्चन नहीं होने का क्वेश्चन नहीं होने का मतलब होता है कि सब कुछ समझ में आ गया या बिल्कुल समझ में नहीं आया. यस सर, एक हिल शाफ्ट में मतलब इतने सारे वायर्स होंगे क्या, क्योंकि इसमें बताया ना जैसे टेपेड अगर हम की बात करें तो उसमें 8 हिल शाफ्ट यूज कर सकते हैं, तो मतलब वो समझ में नहीं आ रहा मुझे कि एक ही में सारे वायर्स कैसे होंगे. एक में नहीं होंगे, सभी हिल में वायर्स होंगे. जैसे इसमें हमने दो हिल लिए, दोनों में 1000 वायर्स होंगे. अगर चार हिल फ्रेम होती तो सब में हम 500 वायर्स ले लेते. अच्छा हाँ, मतलब एक ही से अलग अलग पास होगा ना, मतलब एक ही धागा सबसे थोड़ी पास होगा, एक धागा एक हिल फ्रेम के एक हिल वायर से पास होगा.